modern business school. Today, we are going to start chapter number 5, energy. In previous video, you have understood what is energy and why do we need energy and different types of energy. Heat energy, hydro energy, solar energy, electrical energy and mechanical energy, nuclear energy. Yes, in previous video I have explained heat energy and hydro energy. Today we will understand light energy. Okay student, so let's start different types of energy. First of all, we will understand light energy. What is light energy? Energy that we get from light is called light energy. It is produced by the sun, bulb, CFL, candles, etc. Light is visible form of energy. Yes, light travels at speed of 3 lakh km/s. इसकी स्पीड कितनी है? 3 lakh km/s. Light travels faster than sound. Okay, sound की comparing में light जो है बहुत ही इस जो है faster होती इसकी स्पीड. Okay, travels करने की. Next, it can travel through empty space. स्पेस में करती, खाली स्पेस में ये ट्रैवल आसानी से कर सकती है. साउंड ट्रैवल ओनली थ्रू अ मीडियम, और साउंड जो ट्रैवल करती है केवल मीडियम होती है. ओके, नाउ वी विल राइट व्हाट इज एनर्जी.
then sound. Okay, student. Not done, student. Now we will understand next energy, solar energy. The sun is an exhaustible natural source of energy. The energy that we get from the sun is called solar energy. It includes both heat and light energy. Okay, दोनों ही हमारी heat और light इसमें include है. इसमें solar energy है. Okay, solar energy. Energy is used to cook food in solar cooker. Yes, किस काम यूज करते हैं? Solar cooker को यूज करते हैं cook food करने के लिए. To heat water, water को heat करने के लिए भी हम solar heater का यूज करते हैं. Okay, student. तो first we will write what is solar energy. Solar energy. Next, solar energy is both heat and light energy. Heat and light energy. Solar energy is used water in solar heater. Solar heater.
jot down. Now we will understand next energy, electrical energy. What is electrical energy, student? The energy that we get from electric current is called electrical energy. Okay, student? It is used to run appliances and gadgets like fan, computer, TV. Work on electrical energy. Okay, student? Train runs electric energy. Train bhi kaise chalti hai? Kisse chalti hai? Electric energy. Okay, student? Electrical energy travel only through conductor such as copper wire. Electric energy travel karti hai केवल conductor के ऊपर depend करती है जो हमारी उस पर कॉपर वायर जिसे क्या कहते हैं कॉपर वायर्स में होता है. ओके बट एज यू हैव सीन अर्लियर इट कैन चेंज टू लाइट एनर्जी व्हेन यू स्विच ऑन द लाइट बल्ब. ये चेंज हो जाती है हो सकती है लाइट एनर्जी जब तुम स्विच को क्या करते हो बल्ब के लाइट को ऑन करते हो. स्विच को हम क्या करते हैं बल्ब लाइट को ऑन करते हैं तो ये चेंज होती है लाइट एनर्जी में. इलेक्ट्रिकल एनर्जी चेंज इनटू लाइट एनर्जी व्हेन वी स्विच ऑन अ लाइट बल्ब. ओके स्टूडेंट सो नाउ वी विल राइट हियर व्हाट इज इलेक्ट्रिकल एनर्जी. That we get from electric current is called electrical energy. Okay,
computer, computer and TV, television. Okay, student. TV work on electrical energy. इस पर वर्क करती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी पर वर्क करती है. ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी. व्हेन इज प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी कब होती है प्रोड्यूस स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी. स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस इज वेरी ड्राई कंडीशन. कैसी कंडीशन होती है, वेरी ड्राई कंडीशन. व्हेन देयर इज नो ह्यूमिडिटी इन द एयर, हवा में जब ह्यूमिडिटी नहीं होती और ड्राई कंडीशन होती है उस टाइम स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है. ओके, फॉर एग्जाम्पल वी कैन हियर यू सिंथेटिक क्लॉक प्ले कर, हम इसको सुन सकते हैं सिंथेटिक क्लॉक जो होते हैं उसके में क्रैकल्स होते हैं जो गाड़ी निकलती है ना हीट की, उससे हम इसको आवाज को सुन सकते हैं. अनदर एग्जांपल व्हेन वी कॉम अवर हेयर वी कैन हियर इट क्रैकल्स, इसकी आवाज को हम कॉम के द्वारा भी जब हम कॉम करते हैं हेयर में तो उसकी आवाज को हम सुन सकते हैं. द कॉम कैन पिक अप टाइनी बाइट्स ऑफ पेपर जस्ट लाइक अ मैग्नेट. कॉम क्या करती है, पेपर के छोटे छोटे टुकड़ों को उठा सकती है जस्ट लाइक ए मैग्नेट, मैग्नेट की जैसे. आप इस एक्सपेरिमेंट को करके देखना, छोटे छोटे कप टुकड़े कर लेना पेपर्स के और कॉम को हेयर पर दो तीन बार आप चलाना, इसके बाद कॉम से पेपर को पिकअप करना, वो सेम जस्ट लाइक अ मैग्नेट, मैग्नेट जैसे आपके किसी भी ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करता है उसी टाइप से कॉम भी छोटे छोटे पेपर को अपने अपने साइड खींचेगी, अट्रैक्ट करेगी और पिकअप करेगी छोटे छोटे पेपर को, टाइनी बाइट्स पेपर. ओके, नेक्स्ट इज मैग्नेटिज्म. व्हाट इज मैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म इज क्लोजली लिंक्ड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. मैग्नेटिज्म जो है इलेक्ट्रिसिटी का सबसे क्लोज लिंक्ड है. वी कैन नॉट सी मैग्नेटिक फोर्स, हम मैग्नेटिक फोर्स को देख नहीं सकते. इट इज एन इनविजिबल फॉर्म ऑफ एनर्जी. लाइट कैसा है, विजिबल फॉर्म ऑफ एनर्जी, बट मैग्नेट इनविजिबल फॉर्म ऑफ एनर्जी. ओके, ये क्या होता है, इनविजिबल फॉर्म में रहता है. दैट मेक्स थिंग्स अट्रैक्ट और रिपेयर इच ईच अदर. ये किसी भी ऑब्जेक्ट को ले लो, कोई भी ऑब्जेक्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है या फिर उसको रिपेयर करता है. रिपेयर मीन्स हटाता है, पीछे की ओर हटा देता है. रिपेयर एंड अट्रैक्ट. अगर मैग्नेटिक फोर्स कैन बी स्ट्रॉन्ग इनफ ऑफ लिफ्ट अ कार ऑफ द ग्राउंड, मैग्नेटिक फोर्स को बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है. ओके, ये क्या कर सकता है, मैग्नेटिक फोर्स लिफ्ट अ कार ऑफ द ग्राउंड, ग्राउंड से कार को भी लिफ्ट कर सकता है, इतना स्ट्रॉन्गली होता है मैग्नेटिक फोर्स. ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी. मैकेनिकल एनर्जी इज द एनर्जी प्रोड्यूस बाय मशीन्स. मैकेनिकल एनर्जी इज द एनर्जी प्रोड्यूस बाय मशीन्स इन गैजेट्स सच एज मिक्सर ग्राइंडर फैन. यस, व्हेन दे आर रन, जब ये रन करते हैं दे चेंज इनटू मैकेनिकल एनर्जी. इलेक्ट्रिकल डिवाइस जितने भी हैं जैसे ही वो रन करते हैं वो किस में चेंज हो जाते हैं,
मैकेनिकल एनर्जी में चेंज हो जाते हैं। ओके, मिक्सर ग्राइंडर को जब हम करंट हम स्विच ऑन करते हैं और उसको जब हम ऑपरेट करते हैं तो वो कौन सी कन्वर्ट हो जाती है, मैकेनिकल में कन्वर्ट हो जाता है। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट एनर्जी न्यूक्लियर एनर्जी। वी आर नाउ यूजिंग न्यूक्लियर फॉर एटॉमिक एनर्जी एज वेल। न्यूक्लियर एनर्जी प्लांट आर एक्सपेंसिव सेटअप। न्यूक्लियर एनर्जी जो प्लांट होते हैं, बहुत बड़े प्लांट होते हैं, उन वो बहुत ही कॉस्टली होते हैं, वेरी वैल्यूएबल एंड एक्सपेंसिव टू सेटअप। इनको सेटअप करने में बहुत पैसा चाहिए। एंड न्यूक्लियर लीक्स कैन बी वेरी डेंजरस एंड हार्मफुल। यदि न्यूक्लियर जो है लीक हो जाता है तो बहुत ही क्या होता है, हार्मफुल होता है और खतरनाक होता है। ओके स्टूडेंट, सो फर्स्ट सेवन मैकेनिकल एनर्जी वी विल राइट हियर। By machines मैकेनिकल एनर्जी। यस, नेक्स्ट न्यूक्लियर एनर्जी। न्यूक्लियर एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी and nuclear leaks dangerous and harmful. Okay, students.
another. Let's take one example, an electric alarm clock. Okay, battery store chemical and form of chemical energy. बैटरी में क्या होता है, जो बैटरी होती है, जो हम जिसमें अलार्म क्लॉक में डालते हैं, वो किस फॉर्म में होती है, केमिकल फॉर्म में. बैटरी स्टोर केमिकल फॉर्म ऑफ केमिकल एनर्जी, दिस कैन बी कन्वर्ट टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, जो कि क्या हो सकती है, कन्वर्ट हो जाती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी. व्हेन वी क्लॉक इज वर्किंग, इट रन ऑन इलेक्ट्रिकल एनर्जी. जब क्लॉक क्या करती है, वर्क करती है अपना, तो वो किस पॉइंट में होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज हो जाती है. देन निडल मूव, इट इज मैकेनिकल एनर्जी. और जब निडल मूव होती है तो कौन सा फॉर्म होता है, इट इज ऑन मैकेनिकल एनर्जी, क्योंकि वो उस समय क्या करती है, मैकेनिकल एनर्जी में फॉर्म में होती है. एंड When the bell rings, alarm की जो bell हमारी rings होती है, it is sound energy. किस form में होती है, sound energy में change हो जाती है. Okay student, तो in this way energy can change from one form to another. Okay, next example, when we switch on a light, जब हम switch light का ऑन करते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी चेंज इनटू हीट एंड लाइट, हीट और लाइट में चेंज हो जाती है. ओके स्टूडेंट नाउ द We will meet in next video.